जाने कितने ही वीर हमारे फौज में गए हैं, कितने ही भाई हमारे शहीद हुए हैं, तो किस तरह एक शहीद के घर वालों पर बीतती है, एक छोटी सी कविता के माध्यम से आपके आगे प्रस्तुत करना चाहता हूं, सुनिएगा। दुश्मन सब मार गिराए और देश का मान बढ़ाए, अपनों को दे गए आंसू वो लौट के घर ना आए। दुश्मन सब मार गिराए और देश का मान बढ़ाए, अपनों को दे गए आंसू वो लौट के घर ना आए। तू उठ कर देख, तेरी माँ रोती है न खाती है न सोती है। तू उठ कर देख, तेरी माँ रोती है न खाती है न सोती है। एक बात हर सैनिक के लिए बहुत मशहूर है, सब कहते हैं सेना में जाने के लिए बहुत शौर्य चाहिए, मगर एक बात योगेंद्र भैया के अध्यक्षता में कहना चाहूँगा कि जितना शौर्य शायद सेना में जाने के लिए नहीं चाहिए, उससे काफ़ी ज़्यादा शौर्य चाहिए अपनी औलाद को सेना में भेजने के लिए। तो एक वीर की माँ क्या कहती है वो सुनिएगा। हर दिन दरवाज़ा देखा आएगा मेरा बेटा, पल पल बदली ये दुनिया ना बदली हाथ की रेखा। हर दिन दरवाज़ा देखा आएगा मेरा बेटा, पल पल बदली ये दुनिया न बदली हाथ की रेखा। वीरान ये घर लगता है, रोटी ना खाई जाए, तुझे गोद में बिना सुलाए अब नींद मुझे ना आए। तू उठ कर देख, तेरी माँ रोती है न खाती है न सोती है। और बहुत से यहाँ पर हमारे नौजवान भाई बैठे हैं, उनके लिए कहना चाहूँगा कि कोई मोहब्बत में लुट गया, कोई बर्बाद हो गया, किसी की पढ़ाई अच्छी नहीं चल रही, किसी का व्यापार अच्छा नहीं चल रहा, दुनिया में 100 तरीके के दुख हैं, मगर अगर सबसे बड़ा दुख कोई है दुनिया में तो वो है एक बाप के कंधे पे उसके बेटे का जनाजा। तो एक शहीद का बाप क्या कहता है वो सुनिए। किस्मत का कैसा धोखा, बेटा कंधों पर सोया। योगेंद्र भैया सुनिएगा। किस्मत का कैसा धोखा, बेटा कंधों पर सोया, पत्थर दिल जिसको समझा वो बाप फूट कर रोया। किस्मत का कैसा धोखा, बेटा कंधों पर सोया, पत्थर दिल जिसको समझा वो बाप फूट कर रोया। ए पुत्र मेरे बलिदानी, गर्वान्वित तेरी जवानी, ए पुत्र मेरे बलिदानी, गर्वान्वित तेरी जवानी, मैं तुझे बचा ना पाया। बहुत बहुत धन्यवाद। किस्मत का कैसा धोखा, बेटा कंधों पर सोया, पत्थर दिल जिसको समझा वो बाप फूट कर रोया। ए पुत्र मेरे बलिदानी, गर्वान्वित तेरी जवानी, मैं तुझे बचा ना पाया हूँ शर्म से पानी पानी। तू उठ कर दे, पिताजी रोते हैं न खाते हैं न सोते हैं। और बचपन से लेकर जब तक एक युवक बड़ा होता है, नौजवान होता है, जाने कितने दोस्त मिलते हैं, कितने दोस्त बिछड़ते हैं, मगर एक दोस्त है जो बचपन से लेकर और बुढ़ापे तक हमारा साथ देता है, वो होती है हमारी बहन। तो बहन क्या कहती है एक शहीद की वो सुनिएगा। मेरे बचपन के साथी, मेरी राखी तुझे पुकारे, मैं शादी करके क्या गई,
तू भी घर छोड़ चला रे, मेरे बचपन के साथी मेरी राखी तुझे पुकारे, मैं शादी करके क्या गई तू भी घर छोड़ चला रे, झगड़ी तुझसे मैं हैदम अब आँख मेरी भर आई, ले पूरा हुआ तेरा सपना बन गया तू सच्चा सिपाही, तू उठ कर दे बहन तेरी रोती है न खाती है न सोती है, तू उठ कर देख तेरी माँ रोती है न खाती है न सोती है। और अगले बंद के माध्यम से, अंतिम बंद के माध्यम से इस कविता के बताना चाहूंगा कि क्या एक देश का युवा भावना रखता है, शहीद का एक छोटा भाई क्या भावना रखता है, वो सुनिएगा। जो हारने दूं हिंदुस्तान तो फिर काहे का जीना, जो हारने दूं हिंदुस्तान। प्रांशु जैन भाई के लिए, और हमारे दरमियान में गौरव भाई हैं और उनका हुक्म भी है कि प्रांशु जैन भाई को जो है एक कथा के लिए, कुछ शायरी के लिए और बुलाया जाए। एक बार जोरदार तालियों से आप स्वागत करें इनका, प्रांशु जैन भाई। बहुत बहुत धन्यवाद, और बहुत ही प्यार से आप लोगों ने सुना, मगर अब जैसे अध्यक्ष साहब का हुक्म है, हमारे गौरव भैया का हुक्म है, एक गज़ल के लिए मुझे जरा सा समय दिया गया है, वो सुनाना चाहूँगा। और नौजवान भाई बहनें सब जुड़ें इस गज़ल से और सुनिएगा। मोहब्बत में हम इतना डूबे के हमको अपना पता नहीं है, सुनिएगा नौजवान भाई हमारे खास तौर पर सुने। मोहब्बत में हम इतना डूबे के हमको अपना पता नहीं है, कुसूर है सब ये दिल लगी का इसमें उसकी खता नहीं है। मोहब्बत में हम इतना डूबे के हमको अपना पता नहीं है। और क्या कहते हैं हमारे भाई सुनिएगा। मुझे ना अपना सितम सुनाओ है ऐसी राहों पे जिंदगी ये, मुझे ना अपना सितम सुनाओ है ऐसी राहों पे जिंदगी ये, हम हार बैठे दिल उस पे अपना जिसके दिल में वफा नहीं है। मोहब्बत में हम इतना डूबे के हमको अपना पता नहीं है। और अगला बंद गौरव भाई का हमारे बड़ा पसंदीदा है, वो सुनिएगा। है लाखों चेहरे हसी जहां में मगे है ख्वाबों पे उसका पहरा, रात रात भर सोचते हुए गौरव भाई क्या कहते हैं। है लाखों चेहरे हसी जहां में मगे है ख्वाबों पे उसका पहरा, जो दिल को घायल करे नजर से लाखों में वो अदा नहीं है। मोहब्बत में हम इतना डूबे के हमको अपना पता नहीं है। और अंतिम बन इस गजल का सुनिएगा। वो फूल सी तेरे बदन की खुशबू, वो फूल सी तेरे बदन की खुशबू
वो भवरोसी मेरे जहन की हालत वीरान लगती है अब ये रौनक अब इश्क की वो हवा नहीं है बहुत बहुत धन्यवाद गौरव भाई। मोहब्बत में हम इतना डूबे के हमको अपना पता नहीं है बहुत बहुत धन्यवाद।